मम्मी तेज पत्ता रखा है क्या? नहीं। अच्छा चिल्ली सॉस? ना। मेथी दाना? थोड़ा सा था, अभी मैंने सब्जी में डाल दिया। शेजवान सॉस? हाँ है, पर वो एक्सपायर हो गया। चीज स्लाइस? ये कब लाते हैं हम? मसूर की दाल तो रखी होगी। खत्म हो गया, मैंने आज ही बोला पापा को लाने के लिए। पानी रखा है, पानी घर पे पानी है पीने के लिए।